नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो अस्ताकाइन डीएक्स सायरप का रिव्यू। अस्ताकाइन डीएक्स सायरप बहुत पॉपुलर दवा है, आपने इसे इस्तेमाल भी किया होगा। ये लाइफस्टाइल फार्मा का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। लाइफस्टाइल फार्मा मैनकाइंड की डिवीजन है। यह सूखी खांसी, एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना, गले में खराश, नसल कंजेशन आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जिक है, डिकंजेस्टेंट है। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। अस्ताकाइन डीएक्स सिरप 60 ml की आकर्षक बोतल में आता है। फूटने की कोई रिस्क नहीं, इजी टू हैंडल और इजी टू ट्रैवल है। ये शुगर फ्री सिरप है, डायबिटिक पेशेंट भी ले सकते हैं। ये कैप पे आपको लाइफस्टाइल का नाम दिखाई देगा और यहाँ पे भी लोगो। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल अस्ताकाइन डीएक्स सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 46 रुपीज़। दोस्तों, देखते हैं इसका कंपोजिशन। इसमें डेक्स्ट्रोमिथार्फन जो कि कफ सप्रेसेंट है, गले की खराश से राहत देता है। क्लोरफेनेरामाइन मैलेट और फेनिलेप्रिन ये सर्दी, सूखी खांसी का इलाज करता है, बंद नाक को खोलता है। ये सीपीएम यानी कि क्लोरफेनेरामाइन मैलेट वाटर आइज, स्नीजिंग, रनी नोज का सही इलाज करता है। डेक्स्ट्रोमिथार्फन बेस्ट कफ सप्रेसेंट है। फेनिलेप्रिन नसल डिकंजेस्टेंट है। इसका साइड इफेक्ट भी है, जैसे कि स्टमक अपसेट और ड्राउजीनेस। इसकी मात्रा डॉक्टर वजन के हिसाब से तय करता है। अगर बड़ों को देना चाहते हो तो 2 चम्मच दिन में से 3 बार। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन भी मिलता है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।